नमस्कार, मैं डॉक्टर गौरव कुमार शर्मा, मेडिपर्क हॉस्पिटल चाइल्ड स्पेशलिस्ट। इससे पिछले वीडियो में मैंने बताया था कफ क्यों होता है और कफ क्या होता है। अब मैं उसके रेमेडीज के बारे में बताना चाहता हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि कफ एक वायरल इन्फेक्शन के बाद ही होता है। 6 से 8 बार आम बच्चों में ये होता है। इसके लिए हम लोग को क्या करना है कि हाइड्रेशन और न्यूट्रिशन पे ज़्यादा ध्यान देना है। हम लोग को बच्चे को ल्यूकवार्म वाटर बीच बीच में देते रहना है। इवन हनी का भी बेनिफिट है। अगर 1 ईयर से ऊपर बच्चा है तो आप हनी भी 1 से 2 चम्मच दिन में 3 से 4 बार दे सकते हैं। इसके अलावा सलाइन नेजल ड्रॉप्स आती है, वो आपको जब नेजल कंजेशन है तो वो दीजिए। उससे क्या होगा, नाक बच्चे का खुलेगा तो नाक से सांस लेगा तो थ्रोट का इरिटेशन कम होगा और कफ कम होगा। कभी भी अगर बच्चे को ओवर द काउंटर मेडिकेशंस, कफ सिरप ये सब ना दें, वो हार्मफुल होता है रेदर देन बेनिफिट। और किसी तरह का डेंजर हो, बच्चा अगर एक्टिविटी कम हो जाए, हाई फीवर हो जाए या किसी तरह का डेंजर साइंस, अपने पीडियाट्रिशियन से जरूर आके मिले। थैंक यू।